Hi there. So in this particular video, we'll be understanding how exactly we'll do the hypothesis testing when we have two series again, but here the two series are dependent on each other. For example, in the last case, we took that how horizontal mergers and vertical mergers work around and whether there is a significant difference between the average returns of horizontal mergers and that of vertical mergers, the abnormal return I'm talking about. In the very same way, what if we are talking about two steel companies? Alright, what if we are talking about two steel companies? Now here, the two steel companies that we have, whatever data set that we have or whatever returns that two steel companies are making, they would be dependent on each other. Why they would be dependent on each other? Because ek steel company ko jo bhi factor influence kar rahe hai, ho sakta hai 99% dusri steel company ko bhi wohi sare factors affect kare. At the end of the day, they belong to the same industry. Since they belong to the same industry, it is very much likely that they are getting impacted by the same set of factors. And henceforth, we are saying that these two series are what? They are dependent. Right. Henceforth, we are saying that these two series are what? They are dependent. So in the previous case, what we took was, we had this assumption where the two series were independent of each other. So independent to the hi the. At the very same time, independent mein humare paas kya tha? Variance equal maan rahe tha aur variance dusre mein hum unequal maan rahe tha. So that was a separate case altogether. Now we are assuming that the series are dependent. Now since the series are dependent, the series would be, two steel companies or two other companies from the same industry could work, either way. Alright, so us tarike se humko dekhna hai. Now there are some things that we need to, be very cautious here. Ki humko data set kahan se lena hai. The data set should be from the same time period for both the steel companies. So if you are using the data set from 1960 to 2020, it should be belonging to the same time period for both the companies. Alright, agar aap pehli steel company ka data set le rahe ho 1960 se 2020 tak ka, to dusri ka bhi 1960 se 2020 tak ka hi hona chahiye. So it should be belonging to the same time period. That is something that is given for what? For dependent series. Given that the series are dependent, it is a mandatory case that the time series should exactly be what? The time series or the time period should exactly be equal for both the series that we have. Alright, so again, what we are trying to figure out here is we are trying to figure out ki unke jo means hai usme kya wo difference hai, wo significant hai ya nahi hai. Alright, that is what we are figuring out. But yahan pe humko data kaise nikna hai? Hum log t-test ka hi istemal karenge. We'll be using the t-test. But the test here that we'll be using would be checking whether the average difference between monthly returns is different from zero or not. Alright, here we have specific case monthly returns, ka le rahe hai, but that is not necessary. Ho sakta hai hum yahan pe yearly returns ki bhi baat kar rahe ho, ho sakta hai hum yahan pe quarterly returns ki bhi baat kar rahe ho. But ye hum kya maan ke chal rahe ki chalo humne same time period ka data liya hai, maan lo hum le rahe hai data 2015 se 2021 ka. Kaun sa data le rahe hum? Monthly le rahe. To dono hi company ka मंथली डेटा 2015 से 2021 तक का होना चाहिए मंथली का, ठीक है? तो वो हम लोग कंसीडर कर रहे हैं और हम लोग वही चेक कर रहे हैं कि क्या एवरेज डिफरेंस उनके मंथली रिटर्न्स का डिफरेंट फ्रॉम जीरो है या नहीं है. ऑलराइट, फॉर एग्जांपल ये X1 सीरीज है हमारी, ये X2 सीरीज है हमारी. ऑलराइट, ये पहली शील कंपनी है, दूसरी शील कंपनी है, इसका कुछ-कुछ एवरेज रिटर्न है, इसका कुछ-कुछ एवरेज रिटर्न है. वी आर ट्राइंग टू फिगर आउट कि द डिफरेंस बिटवीन दीस, द डिफरेंस बिटवीन दीस is significantly different from zero or not. Alright, the returns, the monthly returns that we have, alright, 15 se 20 tak, 21 tak ka hum jo data le rahe hai, uska jo monthly returns hai, kya uska jo mean ka difference hai, kya wo significantly different from zero hai ya nahi hai, is what we are trying to figure out. Alright, so this is one thing that you need to understand, ki hum log ye cheez figure out karne ki try kar rahe hai. Kiske liye? Again, for the population, but to understand the population, we'll be understanding the sample. Alright, so let us see how that would work around. So, mera null hypothesis kya ban raha hai? Mu d is equal to mu dz or alternate kya ban raha hai? Mu d not equal to mu dz. Now, what exactly mu d is? Mu d means what? The average difference between monthly returns. Ye jo aap maan rahe ho ki population ka average difference between monthly returns population ka कोई नंबर के हाइपोथाइज वैल्यू के इक्वल होगा या नहीं होगा. अब ये म्यू डी होता क्या है इसको मैं आपको समझाता हूं. एवरीबॉडी लुक हियर. ऑलराइट, सो म्यू डी इज नथिंग बट मेरी X1 सीरीज है, ये X2 सीरीज है. ऑलराइट, ये पॉपुलेशन की बात कर रहा हूं. तो देखो, ये पहला डेटा सेट है, इसका पहला डेटा सेट है, ये दूसरा डेटा सेट है इसका, ये दूसरा नंबर है, ये तीसरा है, एंड सो एंड सो फोर्थ. ऑलराइट, तो फर्स्ट और फर्स्ट के दोनों के डिफरेंस में जो वैल्यू आ रही है वो यहां पे आएगी, सेकंड और सेकंड के दोनों के जो डिफरेंस में जो वैल्यू आ रही है वो यहां पे आएगी. ये फर्स्ट का डिफरेंस मैं क्या बोल रहा हूं,
2015 के जनवरी मंथ का, जनवरी 2015 पहली कंपनी का रिटर्न, जनवरी 2015 दूसरी कंपनी का रिटर्न, दोनों का डिफरेंस कुछ यहाँ पे नंबर आएगा। फरवरी 2015 पहली कंपनी का, फरवरी 2015 दूसरी कंपनी का, दोनों के मीन का जो डिफरेंस है वो यहाँ पे आएगा। फिर ये जो हमारे पास डिफरेंसेस आ रहे हैं, ऑलराइट, ये जो डिफरेंसेस आ रहे हैं, इन डिफरेंसेस की एक एवरेज वैल्यू, ऑलराइट, इन डिफरेंसेस की एक एवरेज वैल्यू। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड हाउ इट वर्क्स अराउंड, ठीक है। मेरे पास एक्स वन सीरीज है, एक्स टू सीरीज है, स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, थिंग्स आर स्टार्टिंग फ्रॉम नोवेयर बट जनवरी 2015, ऑलराइट, जनवरी 2015 से स्टार्ट हो रहा है। तो जनवरी 2015 का पहली कंपनी का डेटा, पहली कंपनी का रिटर्न एंड एट द वेरी सेम टाइम दूसरी कंपनी का उसी टाइम पीरियड का रिटर्न, ऑलराइट। सो ये दोनों रिटर्न हमने निकाले, दोनों को हमको क्या करना है, दोनों का डिफरेंस निकालना है और साइड में लिख लेना है वापस, सेकेंड मंथ दैट इज फरवरी 2015, पहली कंपनी का डेटा, पहली कंपनी का एवरेज रिटर्न, दूसरी कंपनी का एवरेज रिटर्न, दोनों का डिफरेंस निकाला, साइड में लिख लेना है। ये जो डिफरेंसेस का कॉलम बनते जा रहा है हमको इसका एवरेज वैल्यू से मतलब है, ठीक है, हमको इसकी एवरेज वैल्यू को टेस्ट करना है क्या वो स्टेटिस्टिकली डिफरेंट फ्रॉम जीरो है या नहीं है। सो आई एम होपिंग एवरीबडी इज गेटिंग दिस, आई होप यू आर गेटिंग दिस। वॉट वी आर डूइंग एग्जैक्टली इज वी आर टेकिंग द एक्स वन सीरीज एवरेज वैल्यू, एक्स टू सीरीज एवरेज वैल्यू, टेकिंग आउट द डिफरेंस फॉर ईच वन ऑफ देम एंड फिगरिंग आउट द सेट ऑफ डिफरेंसेज, हैविंग अ डिफरेंट कॉलम फॉर द सेट ऑफ डिफरेंसेज एंड देन हैविंग द एवरेज फॉर द सेट ऑफ डिफरेंसेज दैट वी हैव मेड, और फिर हम लोग उससे वो उसके जो एवरेज वैल्यू हो उसको देखेंगे। तो ये मेरी कौन सी एवरेज वैल्यू है, ये मेरी पॉपुलेशन के डिफरेंस की एवरेज वैल्यू है, ऑलराइट, विच आई एम अज्यूमिंग और विच आई एम हाइपोथाइजिंग इट टू बी इक्वल टू जीरो और अगेन नॉट इक्वल टू जीरो, ऑलराइट, यहाँ पे इक्वल टू जीरो और नॉट इक्वल टू जीरो। सो दिस इज हाउ इट इज वर्किंग अराउंड, आई एम होपिंग दैट दिस इज वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू। ये म्यू डी जेड कुछ भी नहीं है पर आपकी हाइपोथाइज वैल्यू है, जैसे आप पहले म्यू इज इक्वल टू जीरो करते थे तो म्यू क्या होती थी, एवरेज वैल्यू पॉपुलेशन की जिसको आप हाइपोथाइज करते थे नंबर पे, वैसे यहाँ पे म्यू डी सेट क्या है, जो भी मेरे पॉपुलेशन है उन दोनों एवरेज का डिफरेंसेस का एवरेज, ठीक है। दिस इज हाउ इट वर्क्स अराउंड, ये टू टेल्ड में वर्क करेगा, ये वन टेल्ड जहाँ पे आपके पास अपर टेल में टेस्टिंग हो रही है और ये आपका वन टेल्ड में है जहाँ पे आपके पास लोअर टेल में टेस्टिंग हो रही है। सो दिस इज हाउ एग्जैक्टली दिस वर्क्स अराउंड, और इट विल बी डूइंग एन एग्जाम्पल टू प्रूव इट और टू सी हाउ एग्जैक्टली थिंग्स वर्क, बट नाउ यू नीड टू अंडरस्टैंड कि ये μd क्या चीज़ को डिफाइन कर रहा है, ऑलराइट। सो आई हैव रिटन इट हियर क्लियरली दैट व्हाट इज μd, μd इज नथिंग बट द मीन ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ पेयर डिफरेंसेस। पेयर डिफरेंसेस क्या हो गया, जो फर्स्ट सीरीज का पहला ऑब्जर्वेशन है और सेकंड सीरीज का पहला ऑब्जर्वेशन है, इन दोनों के एवरेज रिटर्न का डिफरेंस, जो फर्स्ट सीरीज का सेकंड ऑब्जर्वेशन है, सेकंड सीरीज का सेकंड ऑब्जर्वेशन है, इन दोनों के एवरेज का डिफरेंस। सो दिस इज व्हाट योर पेयर डिफरेंसेस इज, ऑलराइट। सो व्हेनेवर द सीरीज आर डिपेंडेंट वी ऑलवेज गो फॉर द पेयर डिफरेंसेस, ऑलराइट, वी ऑलवेज गो फॉर द पेयर कंपैरिजंस, पेयर डिफरेंसेस, ऑलराइट, एंड देन वंस वी हैव दैट वी नीड टू अप्लाई आवर टी टेस्ट, ऑलराइट। टी टेस्ट हमारी कैसे वर्कआउट कर रही है, डी बार माइनस म्यू डी जेड अपॉन स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ डी बार, ऑलराइट। डी बार क्या है, अब ये जो चीज़ मैंने आपको पॉपुलेशन के लिए समझाई एग्जैक्टली वो आपको सैंपल के लिए अप्लाई करनी है। मान लो आपके पास सैंपल साइज है जो भी है, ठीक है, n इज इक्वल टू 50 का सैंपल है, तो सैंपल में फर्स्ट ऑब्जर्वेशन में दोनों सीरीज का डिफरेंस, सेकंड ऑब्जर्वेशन में दोनों सीरीज का डिफरेंस, थर्ड ऑब्जर्वेशन में दोनों सीरीज का डिफरेंस, वैसे ही आपको फोर्थ ऑब्जर्वेशन में करना है। ये तो मेरा पॉपुलेशन का होता है तो इसलिए हम एक्चुअल में कभी निकालते ही नहीं है, वो तो मैंने आपको सिर्फ एग्जांपल देने के हिसाब से जनवरी 2015 फरवरी 2015 ले लिया, बट हम लोग इसको निकालते ही नहीं है, हम लोग निकालते हमारे सैंपल वाले को ही है और सैंपल वाला आपको निकाल के दिया गया होगा। तो एट द एंड ऑफ द डे आपके पास ये होगा ऑलरेडी, म्यू डी जेड आपका हाइपोथाइज वैल्यू है ही, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ डी बार वही आप सेम फॉर्मूला से निकालोगे, सिग्मा डी माइनस डी बार अपॉन एन माइनस वन का स्क्वायर अपॉन का पूरे का अंडर रूट की पावर 1/2 या फिर अंडर रूट, ऑलराइट। सो दैट इज समथिंग दैट इज वेरी क्लियर, डी बार मैंने आपको सिखाई दिया, डी बार इज नथिंग बट सिग्मा डी आई, डी आई क्या होता है, एक्स वन का एवरेज माइनस एक्स टू का पहले ऑब्जर्वेशन का एवरेज। तो सारे ऑब्जर्वेशन का आप एवरेज करते जा रहे हो डिफरेंसेस का और जो लास्ट में जो वैल्यू बच रहा है वो उसका आपको सबमिशन करके डिवाइड बाय एन करना है, उसका भी एवरेज निकालना है बेसिकली, और स्टैंडर्ड डेविएशन ये रहा आपका, ओके। सो अगेन यू हैव द टी, ऑलराइट, दिस इज अ टी कैलकुलेटेड, यू हैव टू कंपेयर इट विद द टी क्रिटिकल वैल्यू और द टी टेबल वैल्यू एंड यू विल बी एबल टू रिजेक्ट और नॉट रिजेक्ट योर नल हाइपोथेसिस। अगेन द डिग्री ऑफ फ्रीडम दैट यू नीड टू यूज इज नथिंग बट एन माइनस वन, द डिग्री ऑफ फ्रीडम दैट यू नीड टू यूज इज नथिंग बट एन माइनस वन एंड यू विल बी एबल टू अराइव at a proper conclusion. If you are able to reject the null hypothesis, you'll be concluding yes that there is a difference between and or there is
a significant difference between the paired observations and it is statistically different from zero. Alright, so that you'll be able to prove it. We'll be doing it in doing it with an example so that you understand it quite well. So please make sure what exactly MUD is, what exactly D bar is, and how it works around. Alright, again, two series, dono series ki average values hai har ek month ke return ki, dono ka difference, ek number aaya, ye jo number hai, iska average value humko lena hai, wahi aapka D bar hai. Alright, so this is how exactly things work around, and this is how you need to understand. In the next video, we'll be understanding it with an example. So make sure you, watch these two videos simultaneously. Thank you.